एक ही कमेंट बार बार आ रहे हैं हमारे कुछ वीडियो पर। कुछ हमारे व्यूअर्स ऐसे भी हैं जो बराबर एक ही कमेंट बार बार एक ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि हमारे सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन, जो स्प्लिट एयर कंडीशनर का जो आउटडोर के साथ में सक्शन लाइन और हमारा डिस्चार्ज लाइन लगा होता है, उस पर दोनों पे पानी आ रहा है। कई ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं एक ही वीडियो में और एक ही टॉपिक पर पूछे गए हैं, कई लोगों ने पूछा है। आज इसी को हम कंफर्म करने वाले हैं, क्लियर करने वाले हैं। आज जितने भी कन्फ्यूजन है इसको लेकर के कि वो उसमें वाटर ड्रॉपिंग, उसमें पानी क्यों चिपक रहा है, क्यों पानी आ रहा है, उस पर क्यों आइस आ रहा है, सारे डाउट आज मैं क्लियर करने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और इसके साथ में मैं और एक कंप्लेन और मैं बताऊँगा कि एक क्वेश्चन और है उसमें कि विंडो एयर कंडीशनर चाहे टेम्परेचर हम 16 पे रखें या फिर हाई पे रखें या फिर 22 पर रखें, लेकिन कंप्रेसर बंद नहीं हो रहा है, कंप्रेसर लगातार चल रहा है, उसका क्या फ़ाल्ट है। इन दोनों फॉल्ट को आज हम क्लियर करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और उसके साथ में मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे सिलीवन टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो हम बात करते हैं कि उसमें सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन पे पानी क्यों आता है। अब देखिए इस समय क्या है, इस समय बरसात का मौसम है, बरसात चल रहा है। तो देखिए कोई भी एयर कंडीशनर हो, चाहे विंडो एयर कंडीशनर हो या फिर स्प्लिट एयर कंडीशनर हो, उसमें चाहे रेफ्रिजरेंट कम रहेगा तो आइस तो आएगा ही, आइस आएगा और मॉइस्चर आएगा। लेकिन अगर नॉर्मल है, रेफ्रिजरेंट उसमें ज़्यादा है, तो उसमें होता क्या है कि जब भी टेम्परेचर हमारा डाउन होता है, मौसम का टेम्परेचर जब भी डाउन होता है तो वहाँ पर प्रेशर अगर 70 का प्रेशर है, जैसे मानिए कि अगर R22 सिस्टम में पड़ा हुआ है, R22 पड़ा हुआ है तो उसमें 60 का प्रेशर होना चाहिए। और मई जून जुलाई के समय में, जून जुलाई के मंथ में उसमें क्या होगा, 70 का प्रेशर बताएगा। लेकिन अगर वहीं पर बरसात अगर हो रहा है, बरसात के मौसम में अगर मौसम बिल्कुल ठंडा है तो वहाँ पर 50 का प्रेशर बताएगा। लेकिन उससे भी अगर टेम्परेचर डाउन हुआ तो वहाँ पर 40 का प्रेशर बताएगा। जिससे क्या होगा, एक तो ऐसे ही मॉइस्चर आता है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैं बताना चाहूँगा, किसी एक गिलास में आप चाहे स्टील का गिलास हो या फिर शीशे का गिलास हो, अगर उसमें बर्फ़ का टुकड़ा आप रखते हैं तो थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे बाहर छोटी छोटी बूंदें बन जाती हैं पानी की। वो कहाँ से बनता है, क्योंकि हमारे जो वातावरण में है वो उसमें मॉइस्चर है, कुछ % पानी होता है, जिसमें क्या है कि हवा के साथ में नमी भी चलता है, जिससे क्या होता है गिलास में चिपकता है और छोटी छोटी बूंदें बन जाती हैं। उसी तरह से क्या होता है, जो कॉपर पाइप होता है, कॉपर पाइप में वही मॉइस्चर, वही नमी, जो नमी भरा हुआ हवा है वही चिपकता है, तो उसके साथ में मॉइस्चर आता है और पानी आता है डिस्चार्ज लाइन पर भी और सक्शन लाइन पर भी, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर भी डाउन हो रहा है और वहाँ पर प्रेशर भी डाउन हो रहा है। इसलिए बरसात के समय में उसमें होता है कि मॉइस्चर आ रहा है, पानी भी आ रहा है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा आइस जम रहा है सक्शन लाइन पे या फिर डिस्चार्ज लाइन पे तो वहाँ पे प्रॉब्लम है। क्योंकि अगर मानिए कि डिस्चार्ज लाइन पे अगर बहुत ज़्यादा आइस जम रहा है और थोड़ी थोड़ी देर पे कंप्रेसर बंद हो रहा है, ट्रिप हो रहा है, तो वहाँ पर फॉल्ट मानते हैं कि उसमें रेफ्रिजरेंट कम होगा या फिर कैपिलरी ब्लॉक होगी या फिर कुछ और प्रॉब्लम होगा। लेकिन नॉर्मली अगर पिछले 4 दिन से पहले अगर चल रहा है, नॉर्मल एयर कंडीशनर चल रहा था और आज 4 दिन के अंदर जो भी एयर कंडीशनर में पानी आ रहा है या फिर मॉइस्चर जम रहा है, ये नॉर्मल है, इससे कुछ भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इसलिए बेफिक्र रहें। और एयर कंडीशनर अगर आपका नॉर्मली चल रहा है, कूलिंग दे रहा है और मॉइस्चर सक्शन लाइन पे और डिस्चार्ज लाइन पे दे रहा है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, वो नॉर्मल है बिल्कुल। आई होप कि ये कन्फ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। फिर भी इस कन्फ्यूजन को लेकर के अगर कोई क्वेश्चन रह गया हो कोई, तो कमेंट बॉक्स में बेझिझक मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि विंडो एयर कंडीशनर, उसका कंप्रेसर ट्रिप नहीं हो रहा है, उसका क्या फ़ाल्ट है। देखिए ऑलरेडी इस टॉपिक पे मैं वीडियो बना चुका हूँ। अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा, क्लियर स्टेप बाय स्टेप करके मैं बताया हूँ कि वहाँ पर क्या फ़ाल्ट होते हैं कि कंप्रेसर ट्रिप नहीं होता है। उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में फ्लैश हो रहा है या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं। लेकिन इसमें थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि देखिए अगर कंप्रेसर ट्रिप नहीं हो रहा है तो उसमें सिर्फ बीच में एक ही होता है कंट्रोल डिवाइस सिर्फ एक ही होता है, जो कि होता है थर्मोस्टेट। अगर थर्मोस्टेट लगा है तो कंट्रोल डिवाइस थर्मोस्टेट होगा। अगर उसमें सेंसर लगा हुआ है, कुछ विंडो एयर कंडीशनर ऐसे होते हैं जो कि थर्मोस्टेट की जगह पे सेंसर उसमें लगा होता है।
तो वह सेंसर काम करना बंद कर देता है। अगर पुराना एयर कंडीशनर है तो उसमें क्या होता है, उसमें थर्मोस्टेट लगा होता है, जिसका क्या होता है थर्मोस्टेट अगर ख़राब हो जाता है तो उसमें चाहे आप पूरा डाउन करें टेम्परेचर या फिर हाई करें तो भी वहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, कंप्रेसर वहाँ पर बंद नहीं होता है। तो वहाँ पर क्या होगा कि आप थर्मोस्टेट चेंज कर दें, थर्मोस्टेट चेंज करने के बाद फिर देखें अगर फिर भी जम रहा है तो फिर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कंट्रोल डिवाइस सिर्फ उसमें एक ही होता है थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट को आप चेंज कर देंगे तो सही हो जाएगा, क्योंकि कंप्रेसर जो स्टार्ट ऑन ऑफ होता है, कभी ऑन होता है कभी ऑफ होता है। टेम्परेचर जब पूरा मेंटेन हो जाता है रूम का तो वहाँ पर कंप्रेसर बंद हो जाता है, कंप्रेसर को सिग्नल भेजता है थर्मोस्टेट, वहाँ पर कंप्रेसर बंद हो जाता है। लेकिन अगर वहीं पर थर्मोस्टेट अगर ख़राब होगा तो थर्मोस्टेट काम करना बंद कर देगा, काम नहीं करेगा और कंप्रेसर लगातार चलता रहेगा, डायरेक्ट हो जाता है वहाँ पर। तो वहाँ पर थर्मोस्टेट चेंज कर दें और कुछ भी नहीं, विंडो एयर कंडीशनर में और कुछ भी नहीं होता है, कंट्रोल डिवाइस सिर्फ एक ही होता है थर्मोस्टेट, बस वही चेंज कर दें अब सही हो जाएगा। आई होप कि आपकी समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर दोनों पॉइंट को लेकर के जो भी दोनों कन्फ्यूजन में दूर किया हूँ, अगर कोई क्वेश्चन रह गया हो दोनों को लेकर के तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों मैं बताना चाहूँगा अगर आपने अभी तक हमारे सिलेवन टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।